अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सभी लोग। तो आप देख रहे होंगे अबरार डिजिटल टोपी आर। तो चैनल स्वागत है आप सभी को वीडियो में। भाई अभी मैंने वीडियो है दोस्तों, वीडियो होने वाली है तो कबूतर के साथ आज हम आपको हमारे कबूतर दिखाएंगे दोस्तों। अगर वो बाहर निकले होंगे लेकिन लगता है वो लॉफ्ट में होंगे, उधर बैठते हैं उधर दोस्तों। वो लॉफ्ट से बाहर ही नहीं निकल रहे क्योंकि अब मैं ऊपर चढ़ता तो कैसे चढ़ूंगा दोस्तों। चलो आप तोता ही देख लो, फिर ऊपर में नहीं चढ़ सकता क्योंकि भाई आज ये है कि मेरा पापा घर पे है। भाई ये है भैया, मेरा पापा घर पे है वरना मैं चढ़ता ऊपर। ये देखो हमारा तोता। कमेंट में बताना दोस्तों ये कैसा है। तो दोस्तों अब ऐसे ही हम वीडियो बनाएंगे दोस्तों। तो आप प्लीज़ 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 भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई। आपसे मैं बस यही चाहता हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और मुझे फॉलो करो। तो मैंने इंस्टा पे भी आईडी है, फिर मैं लिखूँगा भाई लिंक में। तो दोस्तों आज भी आपने देखा होगा मैं हमारा तोता। और दोस्तों अभी हम उधर का चलो दोस्तों व्यू देखो आज मौसम थोड़ा ये देखो दोस्तों, बारिश पड़ने का हो रहा है दोस्तों, लेकिन अभी शाम हो रही है। बारिश कहाँ पड़ने लगी है दोस्तों बारिश। दोस्तों नहीं, उधर नहीं है कबूतर, वो अंदर लॉफ्ट में। मैं लॉफ्ट में चढ़ नहीं सकता क्योंकि मेरा पापा है।